हेलो दोस्तों, पीहू को सर्दी जुकाम हो गया है तो उसके लिए घरेलू नुस्खा हम लोग यूज़ करते हैं। तो क्या यूज़ करते हैं चलिए दिखाते हैं आप लोग को। तो अभी हम लोग जो लेने आए हैं वो है ये, इसको हम लोग शीत पत्ता बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस तरह कांटा कांटा होता है ये, और पत्ता इनका ऐसे होता है। तो बच्चों के लिए ये बहुत ही रामबाण इलाज है, बच्चे बड़े सब के लिए। तो इनके पत्ते को तोड़ लेते हैं। टूट नहीं रहा ये, हाँ देखिए टूट गया। अब इनके पत्ते को एक या दो पत्ता, देखिए ये ज़्यादा बड़ा नहीं है इसलिए हमको दो पत्ते की ज़रूरत होगी ताकि दवा अच्छे से बने। इसको ले लेते हैं। कांटा है इस वजह से डर भी लग रहा है, तो मैंने दो पत्ता ले लिया है और इसी से मैं पीहू का घरेलू दवा बनाऊंगी सर्दी खांसी के लिए। आप सब लोग भी यूज करते हैं, बहुत ही अच्छा, और एकदम कुछ ही दिनों में सर्दी खांसी दूर हो जाएगा बच्चा का। तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। और ये घरेलू नुस्खा है, देसी इलाज है, तो इससे कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होने वाला बच्चों को और बड़ों को भी। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ताकि हमें भी और भी वीडियो बनाने का हौसला मिले। आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। तो चलिए अब देखते हैं इसका करना क्या है। तो सबसे पहले इसे हमें अच्छे तरीके से धो लेना है, क्योंकि इसमें कीड़े वगैरह चलते हैं, इसलिए अच्छे तरीके से धो लेना है इसे। फिर इसे आग में इस तरह से सेक लेना है। चूल्हे पे भी कर सकते हैं, चूल्हे की सुविधा ना हो तो इस तरह आप यूज कर सकते हैं। देख सकते हैं साइड साइड में कैसा हो रहा है। बस इसी तरह से जलाना नहीं है इसे, पूरा पत्ता इस तरह हो जाएगा। पूरा पत्ता इस तरह नरम हो जाएगा। दोनों को कर लेना है। देखिए हो गया है ये। अब घी लेना है इसमें थोड़ा सा, और उसके भी गरम करना है। तो देख सकते हैं मैंने घी ले लिया थोड़ा सा। अब जल गया, घी गरम हो गया। घी को गरम कर लेना है। इसके बाद इस पत्ते को ऐसे निचोड़ के इसका रस निकालना है। इसके बाद इस पत्ते को निचोड़ के इसका रस निकाल लेना है इसमें। देखिए और ये देखिए इस तरह हो जाएगा घी और वो पत्ता का रस मिलाने से। और अब इसे बच्चे को पिला देना, पूरा 1 चम्मच पिला देना। तो चलिए अब पिलाते हैं पीहू को। ये है दवाई और ये है पीहू, और इसे इस तरह पिला लेना। चाट लो। हाँ, 2-3 दिन पिलाने के बाद बच्चा अपने ठीक हो जाएगा। थोड़ा कड़वा लगेगा इसलिए पानी पी रही है। तो चलिए दोस्तों, आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। बाय बाय।